हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं जेएसवी संजीवनी ब्लॉग चैनल। तो दोस्तों, ये झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप जो कि केवल 5 रुपए, जी हाँ दोस्तों, 5 रुपए में 1 डोज की पैकिंग में आती है और ये खांसी, सर्दी, जुकाम, गले में दर्द को तुरंत सही करती है। तो ऐसे ही नई नई मेडिसिन की जानकारी के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन ऑन करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। नमस्कार।